মনে রাখবেন, 16 ফেব্রুয়ারি আপনারা বিজেপি ও তাদের জোট সঙ্গীদেরই ভোট দেবেন। আপনাদের এক একটি ভোটেই ত্রিপুরা বামপন্থীদের কুশাসন থেকে মুক্ত হয়েছে। এখন আপনাদের একটি ভোটেই রাজ্যের ডাবল ইঞ্জিন সরকার ফিরবে, বামপন্থীদের সরকার থেকে দূরে রাখবে। এই বলেই এদিন ত্রিপুরার মানুষের কাছে ভোট চাইলেন নরেন্দ্র মোদী। তিনি এদিন বলেন, 5 বছর আগে যখন আমি ত্রিপুরায় এসেছিলাম তখন হীরা HIRA মানে হাইওয়ে, ইন্টারনেট, রেলওয়ে এবং এয়ারওয়ে দেওয়ার প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলাম। ত্রিপুরার বিকাশে হাইওয়ে, ইন্টারনেট, রেলওয়ে এবং এয়ারওয়ে সশক্ত করতে দিন রাত কাজ করেছে বিজেপির ডাবল ইঞ্জিন সরকার। সেই সঙ্গে এদিন ত্রিপুরার সড়ক ব্যবস্থা নিয়েও কথা বলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। ত্রিপুরা কে লোকো কো ইয়াদ রাখনা হয়, 16 ফেব্রুয়ারি কো আপকা এক এক ভোট ভাজপা আর উসকে সহযোগী দলোঁ কো হি দেনা হ্যায়। আপকে এক ভোট কি শক্তি সে হি ত্রিপুরা বামপন্থীয়ों কে কুশাসন সে মুক্ত হুয়া হ্যায়। আব আপকা এক ভোট হি ডাবল ইঞ্জিন কি সরকার কি বাপসি করায়েগা, বামপন্থীয়ों কো সরকার সে দূর রখেগা। साथियों, 5 साल पहले जब मैं त्रिपुरा आया था तो आपसे हीरा HIRA, हीरा यानी हाईवे, इंटरनेट, रेलवे और एयरवे का वादा किया था। त्रिपुरा के विकास को हाईवे, इंटरनेट, रेलवे और एयरवे से सशक्त करने के लिए भाजपा की डबल इंजन सरकार ने दिन रात काम किया है। त्रिपुरा में नेशनल हाईवे की लंबाई दोगुनी करने का काम तेज गति से चल रहा है। चुराईबारी वहां से लेकर के अगरतला नेशनल हाईवे भी 2 लेन से 4 लेन का हो गया है। त्रिपुरा में गांवों को जोड़ने के लिए बीते वर्षों में 5000 किलोमीटर के करीब नई सड़कों का निर्माण किया गया है। ত্রিপুরার উন্নয়ন সম্পর্কে বলতে গিয়ে এদিন নরেন্দ্র মোদী বলেন, ত্রিপুরায় গ্রামগুলিকে সংযুক্ত করার জন্য 5000 কিলোমিটারের বেশি নয়া সড়ক নির্মাণ করা হয়েছে। অপটিক্যাল ফাইবার এবং 4G সংযোগ গ্রামে আনা হচ্ছে। ত্রিপুরা এখন বৈশ্বিক হয়ে উঠছে। সেই সঙ্গে প্রধানমন্ত্রী এদিন জানিয়েছেন, উত্তর পূর্ব ও ত্রিপুরাকে বন্দরের সঙ্গে যুক্ত করতে আমরা জলপথ তৈরি করছি। ত্রিপুরা মে গাঁও গাঁও তক অপটিক্যাল ফাইবার বিছানে और मोबाइल टावर के द्वारा 4G कनेक्टिविटी पहुंचाने के प्रयास जारी है। पिछले 8 वर्षों में त्रिपुरा में 3 गुने से ज्यादा ऑप्टिकल फाइबर बिछाए जा चुके हैं। साथियों, कनेक्टिविटी का ये विस्तार सिर्फ त्रिपुरा के भीतर ही नहीं हो रहा, बल्कि आज त्रिपुरा अभूतपूर्व तरीके से दुनिया से कनेक्ट कर रहा है। अब मेरा त्रिपुरा ग्लोबल बन रहा है, ग्लोबल। हम त्रिपुरा और नॉर्थ ईस्ट को बंदरगाहों से जोड़ने के लिए वॉटर बेस को भी विकसित कर रहे हैं। बांग्लादेश और भूटान के साथ साथ नदियों के रास्ते पहले से व्यापार हो रहा है। बांग्लादेश के साथ सड़क और रेल कनेक्टिविटी भी मजबूत हो रही है। जल्द ही अगरतला से अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भी शुरू हो जाएगी। त्रिपुरा दक्षिण पूर्व एशिया का गेटवे बनने की ओर अग्रसर है और अभी मुख्यमंत्री जी
एक्ट ईस्ट पॉलिसी की चर्चा भी कर रहे थे। इसका बहुत बड़ा लाभ त्रिपुरा की अर्थव्यवस्था को होगा, त्रिपुरा के नौजवानों को होगा, यहाँ के लोगों को होगा। साथियों, তিনি দিন বলেন কমিউনিস্ট এবং কংগ্রেসের সময় তো বাঁশ কাটা এবং ব্যবসা নিষিদ্ধ ছিল, কিন্তু বিজেপি সরকার এই আইন তুলে দিয়েছে, আজ এর লাভ সকলেই পাচ্ছেন। এবং আজ আমি গর্বের সঙ্গে বলতে পারি ত্রিপুরায় দেশের প্রথম বাঁশ পার্ক প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। সেই সঙ্গে ব্রুদের প্রসঙ্গে তিনি বলেন ডাবল ইঞ্জিন সরকার ব্রু রিয়াংদের স্থায়ী সমাধান করেছে। কিন্তু আপনাদের আমি বলতে চাই কংগ্রেস এবং বামপন্থীরা মিলেমিশে আছেন, সেই সঙ্গে অন্যান্য কিছু দলও তাদের সহায়তা করছেন, তাই তাদের ভোট দিয়ে ত্রিপুরাকে পেছনে ঠেলে দেবেন না। তাই 16 ফেব্রুয়ারি পদ্মফুল এবং IPFT নির্বাচনী চিহ্নে ভোট দিয়ে রাজ্যে ফের একবার ডাবল ইঞ্জিন সরকার গঠনেরও আহ্বান জানিয়েছেন প্রধানমন্ত্রী। और आय की स्त्री शक्ति का सबसे बड़ा लाभार्थी हमारा जनजातीय समाज है। एक क्षेत्र तो वन संपदा के लिए, वन उपज के लिए मशहूर है। बांस करील को लेकर पहले की सरकारों का क्या रवैया था ये आप भी जानते हैं। कांग्रेस और लेफ्ट की सरकारों के दौरान तो बांस काटना और इसका व्यापार, उस पर भी प्रतिबंध था, बैन था। ये भाजपा सरकार ही है जिसने इस कानून को हटाया। भाजपा सरकार तो अब बांस से बने उत्पादों का देश दुनिया में प्रचार कर रही है। इसका लाभ सबसे अधिक जनजातीय समाज को हो रहा है। मुझे खुशी है क्या कर दी इन दलों ने, समाज के एक दूसरे के बीच टकराव को बढ़ावा दिया। दशकों तक यहां ब्रू रियांग का मुद्दा चलता रहा, लेकिन इन्होंने उसके स्थायी समाधान के लिए प्रयास नहीं किए। डबल इंजन सरकार ने इसे सुलझाया और आज हम ब्रू रियांग समुदाय की हर समस्या का समाधान करने का प्रयास कर रहे हैं। इस बजट में ब्रू रियांग जैसी जनजातियों के लिए भी एक विशेष योजना बनाई गई है। यही सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास है। यही डबल इंजन सरकार की पहचान है। लेकिन साथियों, मैं आपको एक बात में सतर्क करना चाहता हूं। कांग्रेस और लेफ्ट के लोग मिलकर छल कपट में जुटे हैं। कुशासन के पुराने खिलाड़ियों ने हाथ मिला लिया है, साथ ही कुछ दूसरे दल भी उनकी पीछे से मदद कर रहे हैं। ऐसे दलों का नाम और नारा कुछ भी हो, लेकिन उनको जाने वाला एक एक वोट त्रिपुरा को फिर से पीछे धकेल देगा। इसलिए 16 फरवरी को सिर्फ और सिर्फ कमल के फूल पर और IFT के चुनाव चिन्ह पर ही बटन दबाना है। आप ये याद रखेंगे। আম্বাসা জনসভায় দাঁড়িয়েই একাধিক বিষয় নিয়ে এদিন কথা বলেছেন নরেন্দ্র মোদী। এদিন মোট রাজ্যের 2টি জায়গায় জনসভা করেছেন প্রধানমন্ত্রী। 2 জনসভাতেই ভিড় ছিল উপচে পড়া। ব্যুরো রিপোর্ট, আর ই নিউজ।